अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आप सबका? ठीक है, खैरियत है गाइस मैं आपको वेलकम करता हूँ पार्ट 3 में। इस व्लॉग में आप लोग देख सकते हैं ये ओल्ड मॉडल्स कार, जितनी भी ओल्ड मॉडल कार हैं उनका डिस्प्ले लगा हुआ है ये बहरीन मॉल में, आप देख सकते हैं। बाद में ये जो नए मॉडल आए हैं तो उसके हिसाब से जो कंपनी में और सन के हिसाब से आता है ये, उस हिसाब से वो मॉडल इधर लगा हुआ है। हर कंपनी का हर मॉडल लगा हुआ है इधर। और जितनी भी बड़ी कंपनी हैं उनके इधर डिस्प्ले मॉडल लगे हैं, ओल्ड मॉडल लगे हैं पूरे, जितने भी ओल्ड मॉडल हैं, ओल्ड डिज़ाइन है वो सारे इस तरह के हैं। इसमें फोर्ड, मिनी कूपर, BMW, मर्सिडीज़, जितने भी बड़े बड़े ब्रांड हैं ओल्ड सीरीज़ में वो सारे जो है इधर डिस्प्ले लगाया हुआ है। नहीं गाइस, इधर में ये बहरीन मॉल में इधर डिस्प्ले लगाया हुआ है ये पुराने शेप्स, पुरानी ओल्ड मॉडल्स कार का। और पहले भी कितनी लग्जरी गाड़ियाँ आती थी इधर, देख सकते हैं आप। इस ब्लॉग में आप देखेंगे ये सारी गाड़ियाँ। ओके गाइस, मिलते हैं आपको सबको एक नए ब्लॉग में। तब तक आप ब्लॉग एंजॉय करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।